हेलो स्टूडेंट, क्या हालचाल। सब बढ़िया। आपको स्वागत है मेरी चैनल है भाई में। अगर आपने इस वीडियो के ऊपर क्लिक किया है तो इसका मतलब होता है कि आपको एयर कंप्रेसर के बारे में बेसिक नॉलेज पता है। तो आपकी उस नॉलेज के बेसिस पे मैं आज की वीडियो को डिस्कस करने वाला हूँ। अगर आपकी एयर कंप्रेसर के बारे में बेसिक नॉलेज नहीं है तो आप मेरे चैनल पर जाकर एयर कंप्रेसर के ऊपर बनाई हुई वीडियो आप पहले देख लीजिए। उसके बाद इस वीडियो को देख सकते हैं। ओके, तो मैं एज्यूम कर लेता हूँ कि आपने एयर कंप्रेसर की इसकी पहले वाली वीडियो आप देख चुके हैं, तो आपकी बेसिक नॉलेज गेन हो चुकी है। तो उसके बेसिस पे मैं आज की वीडियो स्टार्ट करता हूँ। इसकी वीडियो के टॉपिक से टू स्टेज रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर। ओके, तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं टू स्टेज रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर के बारे में। उसकी वर्किंग प्रिंसिपल क्या होती है, उसकी पीवी डायग्राम को आज हम एक्सप्लेन करेंगे, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो टू स्टेज रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर, उसकी मेन कंपोनेंट्स क्या होती है उसे देख लेते हैं। तो ये वाली पोर्शन पे जो है ये पहली कंप्रेसर है, ये है सेकेंड कंप्रेसर और ये है इंटरकूलिंग। तो टू स्टेज रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर ये काम कैसे करती है, यहाँ से एटमॉस्फेरिक एयर सिलेंडर के अंदर एंटर करता है। यहाँ पर एंटर करने के बाद पिस्टन जो है बीडीसी से टीडीसी की तरफ मूव करती है और एयर जैसे पिस्टन बीडीसी से टीडीसी की तरफ मूव करता है तो इसकी एयर जो है वो कंप्रेस्ड हो जाएगी। कंप्रेस्ड होने के बाद इसकी टेम्परेचर जो है वो इंक्रीज़ करेगी और प्रेशर जो है इंक्रीज़ करेगी और इसकी वॉल्यूम क्या करेगी, डिक्रीज़ हो जाएगी। ओके, ये तीनों सिचुएशन हमें देखने को मिलेगी। दोनों ही हाई टेम्परेचर वाली और हाई प्रेशर वाली एयर डिलीवरी वाल्व से डिलीवर्ड होके इस इंटरकूलिंग के अंदर से गुजरेगी, मतलब इंटरकूलिंग के अंदर एंटर करेगी। जब यहाँ पे इंटरकूलिंग पे जब एंटर करेगी तो यहाँ से इंटरकूलिंग पे एंटर करने के बाद इंटरकूलिंग से एक तरफ से कोल्ड वाटर को फ्लो कर दिया जाएगा और दूसरी तरफ से वही कोल्ड वाटर क्या करेगी, इस हाई टेम्परेचर वाली और हाई प्रेशर वाली एयर की हीट को एब्जॉर्ब कर लेगी। प्रेशर वहाँ पर कांस्टेंट रहेगा और हीट को एब्जॉर्ब कर लेगी। इस कोल्ड वाटर हाई टेम्परेचर वाली एयर की हीट को एब्जॉर्ब करके यहाँ पर हॉट वाटर पे कन्वर्ट हो जाएगी, देन इस तरफ से एडजस्ट हो जाएगी। तो यही हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर वाली एयर की टेम्परेचर को एब्जॉर्ब करने के बाद इसकी टेम्परेचर फॉल कर चुकेगी, लेकिन उसकी प्रेशर जो रहेगी वो कांस्टेंट रहेगी। वही प्रेशर कांस्टेंट वाली एयर जिसकी टेम्परेचर फॉल कर चुकी है तो ही यह इस वाल्व से एंटर करेगी इस सिलेंडर में। इस सिलेंडर पे एंटर करने के बाद टेम्परेचर जिसकी फॉल कर चुकी है वही लो प्रेशर वाली एयर इस सिलेंडर पे आने के बाद पिस्टन जब बीडीसी से जब टीडीसी पे मूव करेगी तो वही प्रेशर वाली एयर इस डिलीवरी वाल्व से कंप्रेस होने के बाद ही डिलीवरी वाल्व से एडजस्ट हो जाएगी। तो मान लीजिए यहाँ पर एयर एंटर किया है 1 बार एटमॉस्फेरिक एयर, तो 1 बार यहाँ पर कंप्रेस होने के बाद उसकी प्रेशर इंक्रीज करी थी 5 बार। ओके, की वॉल्यूम डिक्रीज कर चुकी थी। देन यहाँ पर इंटरकूलिंग पे आके उसकी हीट को रिलीज करने के बाद उसकी टेम्परेचर फॉल कर चुकी है लेकिन प्रेशर कांस्टेंट है। तो यही 5 बार एयर की प्रेशर जब यहाँ सिलेंडर पे एंटर किया तो उसकी प्रेशर 5 बार से जगह मान लीजिए 40 बार पे इंक्रीज कर लेगी। ठीक है, लेकिन अगर ये सिंगल स्टेज रेसिप्रोकेटिंग एयर कंप्रेसर होती तो वही 40 बार एयर को, मतलब 40 बार एयर पे कन्वर्ट करने के लिए 40 बार एयर पे एयर प्रोड्यूस करने के लिए हमें डबल से या ट्रिपल वर्क डन करना पड़ता है एयर कंप्रेसर के ऊपर में। तो उसके लिए हमें ज़्यादा एनर्जी लॉस करनी पड़ती है, लेकिन सिर्फ इस इंटरकूलिंग की वजह से उसकी टेम्परेचर को एब्जॉर्ब करने की वजह से हमें कम एनर्जी, मतलब कम वर्क डन करने के ज़रिए से हमें हाई प्रेशर की एयर हमें मिल जाती है। ओके, तो हमें फ़ायदा क्या हुआ, जो टू स्टेज रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर की इससे फ़ायदा क्या हो कि हमें एनर्जी कम लॉस करना पड़ रहा है, वर्क डन हमें कम लग रहा है, पावर हमें कम देना पड़ रहा है एयर कंप्रेसर को। तो सब ये हो रहा है
इंटरकूलिंग की वजह से। ओके, तो टू स्टेज रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर कैसे काम करता है, तो हमने और एक बार एक्सप्लेन करता हूँ। एटमॉस्फेरिक एयर फर्स्ट कंप्रेसर पे एंटर किया, वही एटमॉस्फेरिक एयर जब पिस्टन बीडीसी से टीडीसी की तरफ मूव किया तो वही एयर कंप्रेस्ड होने के बाद उसकी प्रेशर इंक्रीज करेगी और टेम्परेचर इंक्रीज करेगी और वॉल्यूम जो है वो फॉल कर चुकेगी। देन वही टेम्परेचर और प्रेशर जिसकी वही कंप्रेस्ड एयर जब इंटरकूलिंग से फ्लो करेगी तो इंटरकूलिंग क्या करेगी, कंप्रेस्ड एयर की टेम्परेचर जितने इंक्रीज की थी उस टेम्परेचर उसकी मतलब उसकी हीट को एब्जॉर्ब कर लेगी, तो उसकी टेम्परेचर फॉलो कर जाएगी, लेकिन प्रेशर जो कांस्टेंट रहेगी। वही कांस्टेंट प्रेशर वाली एयर इस सिलेंडर इस कंप्रेसर पे एंटर करने के बाद मान लीजिए 5 बार की एयर एंटर की और वही एयर आफ्टर कंप्रेशन के बाद उसकी फाइनल प्रेशर होगी 40 बार। ओके, कम पावर देने से हमें ज़्यादा प्रेशर वाली एयर प्रोड्यूस कर चुके हैं कम वर्क डन करके। ओके, तो ये हो गई बेसिक वर्किंग प्रिंसिपल। ये टू स्टेज रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर ऐसे काम करती है। तो हम उसकी डायग्राम को देख लेते हैं। तो क्या है, ये प्रोसेस 1 जो है ये एटमॉस्फेरिक यहाँ पर एंटर करेगी। ओके, एटमॉस्फेरिक एयर देन आफ्टर कंप्रेशन फर्स्ट कंप्रेसर पे कंप्रेशन होने के बाद 1 से 2 सिचुएशन पे यहाँ पर आफ्टर कंप्रेशन होने के बाद उसकी वॉल्यूम जो है डिक्रीज कर चुकी है। जहाँ पर वॉल्यूम डिक्रीज करी थी, वॉल्यूम डिक्रीज कर ली, वॉल्यूम कितना डिक्रीज की है, वॉल्यूम 2 डेज पे डिक्रीज कर चुकी है। ओके, और उसकी प्रेशर जो है P2 पे इंक्रीज की है, P1 था। ओके, एक P1 था एटमॉस्फेरिक। ओके, कंप्रेशन के बाद फर्स्ट सिलेंडर पे इसकी वॉल्यूम 2 डेज पे डिक्रीज की है, उसकी प्रेशर P2 पे इंक्रीज की है। ओके, देन 2 से 3 प्रोसेस ये 1 है और देन ये 2 है, ये है 3 इंटरकूलिंग के बाद। तो इंटरकूलिंग पे जाने के बाद 2 से 3 प्रोसेस पे इंटरकूलिंग पे जाने के बाद इसकी वॉल्यूम जो है 3 पे फॉल कर चुकी है, मतलब 3 डेज पे इसकी वॉल्यूम फॉल कर चुकी है। यहाँ पर वॉल्यूम क्यों फॉल कर चुकी है, जब बीडीसी से जब पिस्टन जब बीडीसी से टीडीसी की तरफ मूव किया तो मान लीजिए 5 मिली क्यूब एयर एंटर किया। ओके, आफ्टर कंप्रेशन के बाद 4 मिली क्यूब एयर एडजस्ट हुआ, मतलब डिलीवर्ड हो गया। तो 1 मिली क्यूब जो है वो यहाँ पर क्लियरेंस वॉल्यूम पे रह गया। तो ये 4 मिली क्यूब, तो यहाँ पर 4 मिली क्यूब एडजस्ट हुआ, तो 1 से 2 पे इसकी वॉल्यूम कम गई यहाँ पर। ओके, यहाँ पर आके मतलब 5 मिली क्यूब मान लीजिए वो 3 मिली क्यूब पे कांस्टेंट हो गया। ओके, 5 मिली क्यूब कंप्रेस होने के बाद 3 मिली क्यूब पे कांस्टेंट हो गया, तो यहाँ पर आके 3 मिली क्यूब पे कांस्टेंट हो गया। देन यहाँ से जब एडजस्ट हुआ तो 3 मिली क्यूब जितना कांस्टेंट हुआ तो मान लीजिए 2 मिली क्यूब डिलीवर्ड होगा और 1 मिली क्यूब यहाँ पर 3 डेज पे 1 मिली क्यूब स्टे कर दिया। ओके, 3 पे यहाँ पर, तो यहाँ पर 3 पे जाने के बाद जितना यहाँ पर 3 पे आ गया। ओके, 3 नंबर प्रोसेस, तो मान लीजिए 2 मिली क्यूब यार 3 पे आने के बाद 1 मिली क्यूब बच गया, तो उसकी वॉल्यूम जो कम चुकी थी, तो 2 मिली क्यूब यार मान लीजिए 3 प्रोसेस पे यहाँ पर आके एंटर किया। ओके, यहाँ पर आके एंटर किया, इस सिलेंडर पे एंटर किया 3 मिली क्यूब यार आफ्टर फर्स्ट कंप्रेसर पे कंप्रेशन के बाद। ओके, देन 3 मिली क्यूब पे आके एंटर करने के बाद वहाँ पर पिस्टन बीडीसी से टीडीसी की तरफ मूव किया। देन जैसे मूव किया तो उसकी प्रेशर जो है इंक्रीज कर चुकी है 4 नंबर पे प्रेशर पे 4 नंबर सिचुएशन पे कंप्रेशन के बाद 4 पे प्रोड्यूस होगा, तो इसकी प्रेशर जो होगी ये P2 थी, P1 थी। देन यहाँ से कंप्रेस्ड होने के बाद यहाँ पे P2 पे इंक्रीज की टेम्परेचर T3 पे इंक्रीज की। ओके, ये T1 थी, ये T2 थी, ये T3 पे इंक्रीज की, इसके वॉल्यूम जो है V4 पे डिक्रीज कर चुकी है। ओके, यहाँ से 4 डेज में कंप्रेस्ड हो चुकी है, लेकिन इसकी वॉल्यूम कम चुकी है लेकिन इसकी प्रेशर जो है हाई हो चुकी है। ओके, तो ये हो गया
बेसिक डायग्राम। तो ये वाला डायग्राम जो हमने एक्सप्लेन किया है ये है परफेक्ट इंटरकूलिंग डायग्राम। तो परफेक्ट इंटरकूलिंग क्या होती है उससे हम एक्सप्लेन करते हैं। यहाँ पर एटमॉस्फेरिक एयर फर्स्ट कंप्रेसर पे एंटर करने के बाद उसकी टेम्परेचर जितनी इंक्रीज की थी, आफ्टर इंटरकूलिंग से फ्लो होने के बाद उसकी टेम्परेचर अगर एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर की इक्वल हो जाए, मान लीजिए एटमॉस्फेरिक एयर की टेम्परेचर थी 20 डिग्री, आफ्टर कंप्रेशन के बाद उसकी टेम्परेचर इंक्रीज की 100 डिग्री। तो इंटरकूलिंग अगर उसकी 80 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर को अगर वो एब्जॉर्ब कर लेती है तो उसकी टेम्परेचर एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर की इक्वल हो जाती है। तो इंटरकूलिंग अगर ऐसा कर पाता है तो वो हो जाता है परफेक्ट इंटरकूलिंग। ओके, तो और ये वाली जो है, ये वाली डायग्राम जो है ये इम्परफेक्ट है। तो इसे इम्परफेक्ट हमने क्यों कहा? अगर एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर 20 डिग्री और आफ्टर कंप्रेशन के बाद उसकी टेम्परेचर 100 डिग्री हो गई, अगर वही इंटरकूलिंग अगर उसकी टेम्परेचर को 70 डिग्री एब्जॉर्ब कर लिया और आप एब्जॉर्ब करने के बाद उसकी टेम्परेचर बची 30 डिग्री, मतलब एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर से 10 डिग्री ज़्यादा है, मतलब इंटरकूलिंग ने परफेक्टली एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर के इक्वल टेम्परेचर को एब्जॉर्ब नहीं कर पाया, तो उसे हम कहेंगे इम्परफेक्ट। तो हमने मार्क किया ये वाली एरिया को, इसे हम कहते हैं वर्क सेव ड्यूटी इंटरकूलिंग। वर्क सेव हमने क्यों कहा? अगर ये वाला पोर्शन अगर रेसिप्रोकेटिंग सिलेंडर होता है वन स्टेज मतलब सिंगल स्टेज, तो आप एक कंप्रेस होने के बाद इस कार्व के ज़रिए ये इंक्रीज होता है। ओके, तो इसकी वर्क डन क्या होती? इस टोटल एरिया को अगर हम मेजर करते हैं तो ये इसकी वर्क डन होती। आफ्टर इंटरकूलिंग को हमने यूज़ करने के बाद इसकी वर्क डन क्या हो गई? इसकी डायग्राम कुछ ऐसी हो गई। इसकी डायग्राम कुछ ऐसी हो गई और ये वाला एरिया जो है, ये वाला एरिया माइनस हो गया। तो अगर इंटरकूलिंग हम नहीं यूज़ करते तो इसकी एरिया यहाँ से यूज़ होती, यहाँ से मेजर होती, तो इसकी वर्क डन ज़्यादा होती। तो इंटरकूलिंग यूज़ करने के बाद इसकी एरिया कम हुई, तो ये वाला जितना एरिया कम हुआ, जितना एरिया हमें माइनस करना पड़ा, वो एरिया है वर्क सेविंग एरिया हो गया। मतलब एयर कंप्रेसर के ऊपर ब्रेक पावर जो है, एयर कंप्रेसर के ऊपर वर्क डन हमें कम करना पड़ा, मतलब एनर्जी सप्लाई हमने कम किया हाई प्रेशर एयर को प्रोड्यूस करने के लिए। इतना वर्क डन हमें बचत हो गई, मतलब इतना वर्क डन हमें कम करना पड़ा। ओके, ये परफेक्ट इंटरकूलिंग के लिए ये वाला ये देख लेते हैं। यहाँ पर देखते हैं और एक बात हमने जो मैं भूल गया बताने के लिए, इसकी जो कंप्रेशन होगी टू स्टेज रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर, इसकी कंप्रेशन जो होगी वो पॉलीट्रोपिक कंप्रेशन होगी। ओके, इसकी हर एक कंप्रेशन पॉलीट्रोपिक होगी। तो पॉलीट्रोपिक किसे कहते हैं? नो एडियाबैटिक नाइदर आइसोथर्मली, या आइसोथर्मली मतलब उसकी टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगी, और नॉन एडियाबैटिक मतलब उसकी हीट की कोई चेंजेस नहीं होगी। तो ये जो एयर कंप्रेसर है ये पूरी तरह इंसुलेटेड होती है, यहाँ पर हीट की कोई ट्रांसफ़र नहीं होती। हीट की ट्रांसफ़र यहाँ कहाँ के होती है? इंटरकूलिंग पे। और आफ्टर कंप्रेशन इसकी टेम्परेचर इंक्रीज की, कंप्रेशन के टाइम में पूरी एयर कंप्रेसर जो होती है इंसुलेटेड होती है। ओके, तो इसकी हर एक कंप्रेशन पॉलीट्रोपिक होगी। तो हमने यहाँ पर मार्क भी कर दिया है, ये पॉलीट्रोपिक है, ये आइसोथर्मल है और ये पीवी है। इसकी मिडिल देखिए, मिडिल की जो कार्व है ये है पॉलीट्रोपिक। ओके, देन इम्परफेक्ट इंटरकूलिंग क्या होती है हम देखते हैं। इम्परफेक्ट इंटरकूलिंग में क्या होता है? इसकी 1 नंबर प्रोसेस से 2 नंबर प्रोसेस पे इंक्रीज किया। आफ्टर कंप्रेशन के बाद इसकी वॉल्यूम डिक्रीज हो चुकी है 2 डेज पे। आफ्टर क्लियर वॉल्यूम पे एयर बचने के बाद उसकी वॉल्यूम फिर से डिक्रीज कर चुकी है 3 डेज पे। देन वही कंप्रेस्ड एयर इंटरकूलिंग पे एंटर किया,
उसकी टेम्परेचर जो है फॉल कर चुकेगी, उसकी प्रेशर कांस्टेंट रहेगी। देन उस एयर कंप्रेस्ड एयर फिर से जब इस एरिया पे मतलब इस कंप्रेसर पे जब एंटर करेगी तो आफ्टर कंप्रेशन इसकी प्रेशर इंक्रीज करेगी P4 पे, P3 P4 पे, ओके। देन उसकी वॉल्यूम जो है P4 पे डिक्रीज करेगी, ओके। तो ये वाला एरिया जो हमने मेजर किया ये भी एक वर्क डन है, ठीक है। अगर इसकी हम टोटल एरिया को मेजर करते हैं तो ज़्यादा वर्क डन हमें मिलती इसकी ये टोटल एरिया। तो इसे इंटरकूलिंग के बाद, इम्परफेक्ट इंटरकूलिंग के बाद ये वाली एरिया मतलब ये वाली एरिया माइनस हो जाएगी। तो हम ये वाली एरिया जो है इसे हम कहते हैं वर्क सेविंग, वर्क डन सेविंग एरिया, ओके। इतना एरिया सेव हो। तो हमेशा आपको एक चीज़ हमेशा आपको ध्यान में रखना है, इम्परफेक्ट इंटरकूलिंग होगी जो इम्परफेक्ट इंटरकूलिंग होगी हमेशा परफेक्ट इंटरकूलिंग से कम होगी। इसकी एरिया कम होगी हमेशा। आपको मतलब इम्परफेक्ट इंटरकूलिंग जो होगी एयर कंप्रेसर की, वहाँ पर वर्क डन कम लगेगी, हमें एनर्जी सप्लाई करना कम लगेगी, ओके। और परफेक्ट इंटरकूलिंग पे हमें वर्क डन इससे ज़्यादा मिलेगी, इससे ज़्यादा करना पड़ेगा, इम्परफेक्ट इंटरकूलिंग से ज़्यादा करना पड़ेगा। क्यों? इसका रीज़न यही है, अगर इसकी टेम्परेचर परफेक्ट इंटरकूलिंग पे अगर टेम्परेचर एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर की इक्वल आ जाता है तो इसकी टेम्परेचर इंक्रीज करने के लिए हमें थोड़ा सा ज़्यादा वर्क डन हमें लगेगा, वर्क हमें अप्लाई करना पड़ेगा। लेकिन इसकी टेम्परेचर थोड़ी सी हाई रहेगी तो उसकी कंप्रेशन के बाद उसकी टेम्परेचर इंक्रीज होने ज़्यादा कम टाइम लगेगा। आप मान लीजिए एक सिलेंडर के अंदर एक फ्यूल है जिसकी टेम्परेचर कम है, एक इंजन है, उसे बर्न कराने के लिए वो ठंडी मतलब अगर कोई ठंडा या एयर फ्यूल अगर कोई ठंडा फ्यूल सिलेंडर के अंदर हमें बर्न करना लगे तो उसे बर्न करने के लिए ज़्यादा टाइम लगेगा क्योंकि उसकी हर पार्टिकल गर्म होगी, देन आफ्टर वो बर्निंग होगी तो उसके लिए टाइम लगेगा। अगर वही फ्यूल अगर उसकी टेम्परेचर थोड़ी सी इंक्रीज रहे तो उसे बर्न करना ज़्यादा यूज़फुल रहेगा, कम टाइम पे हो जाएगा। तो वही है, अगर परफेक्ट इंटरकूलिंग होगी तो उसकी टेम्परेचर एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर के इक्वल हो जाएगी। बेस्ट होने के लिए उसे थोड़ा ज़्यादा ही वर्क डन देना पड़ेगा। क्यों? अगर किसी भी चीज़ को हम हीट सप्लाई करें, किसी भी चीज़ पे अगर हम हीट सप्लाई करें तो उसकी प्रेशर जल्दी इंक्रीज़ करती है, उसकी प्रेशर इंक्रीज़ करती है। तो अगर कंप्रेस्ड एयर की टेम्परेचर अगर थोड़ी सी हाई होगी तो उसे कंप्रेस्ड करना मतलब उसकी प्रेशर को इंक्रीज़ करना थोड़ी सी सुविधा हो जाएगा, यूज़फुल होगा, टाइम कम लगेगा। अगर उसकी टेम्परेचर एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर के ज़रिए हो तो उसे हाई प्रेशर पे कन्वर्ट करना थोड़ी सी मुश्किल होगी, मतलब वहाँ पर थोड़ा वर्क डन ज़्यादा लगेगा। तो इसलिए इम्परफेक्ट इंटरकूलिंग हमेशा परफेक्ट इंटरकूलिंग से कम होगी। फिर से मैं बोल रहा हूँ, जो इम्परफेक्ट इंटरकूलिंग परफेक्ट इंटरकूलिंग से कम क्यों होती है? मान लीजिए एक इंजन है, ठीक है, उसके अंदर अगर फ्यूल को हम इंजेक्ट करते हैं तो कूलिंग फ्यूल उससे बर्न होने के लिए ज़्यादा टाइम लगेगा क्योंकि उसके अंदर के पार्टिकल्स को गर्म होके बर्न होने में थोड़ा टाइम लगेगा, ओके। तो यही रीज़न है कि अगर किसी भी पार्टिकल्स को अगर हम हीट सप्लाई करें तो उसकी प्रेशर अपने आप इंक्रीज कर जाती है। इसलिए यही रीज़न से अगर कंप्रेस्ड एयर की टेम्परेचर थोड़ी सी हाई होगी, थोड़ी सी इंक्रीज करेगी तो उस कंप्रेस्ड एयर को हाई प्रेशर एयर पे कन्वर्ट करने के लिए हमें कम वर्क डन करना पड़ेगा क्योंकि उसकी टेम्परेचर हमें पता है किसी भी पार्टिकल को अगर हम हीट सप्लाई करें तो उसकी प्रेशर इंक्रीज करती है। उसकी टेम्परेचर अगर थोड़ी सी इंक्रीज रहे तो उससे हाई प्रेशर को कन्वर्ट करना थोड़ी
थोड़ी सी कम मुश्किल होगी, मतलब थोड़ी सी कम वर्क डन हमें लगेगी। ओके, तो इसीलिए इम्परफेक्ट इंटरकूलिंग हमेशा परफेक्ट इंटरकूलिंग से कम होगी। तो स्टूडेंट, आई होप आप लोग समझ पाए हो। अगली वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं जो 2 स्टेज रेसिप्रोकेटिंग एयर कंप्रेसर की वर्क डन क्या होगी, और उसके ऊपर हम कुछ न्यूमेरिकल्स करेंगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।